अच्छा जी। बिल्कुल जरूर कर लूंगा मैं, ठीक होऊंगा तो आत्महत्या कर लूंगा। अच्छा हकीकत बात है ये। पहले पहले तो उधर इधर से लेके गए, गोद में लाए, गोद में। अब पैरों में इतनी जान आ गई है तुम्हारे। हाँ अब अच्छा लेके आए, क्या गोद में डाला, कैसे दिया, गोद में डालो। अच्छा जी। बिल्कुल जरूर कर लूंगा मैं, ठीक होऊंगा तो आत्महत्या कर लूंगा। अच्छा हकीकत बात है ये। और मैं 3-4 महीने से आपकी वीडियो देख रहा था, मैं लगातार आज भी देखता हूँ। अच्छा रात को जब लेटता हूँ तो वीडियो पहले देख लेता हूँ, उसके बाद नहीं सोता। अच्छा तो तुमने आत्महत्या तो कैंसिल कर दिया अब हाँ, इस टाइम जब आप कह रहे हो तो मैंने तो आत्महत्या कैंसिल हो गई अब तो। हाँ कैंसिल ही कर दूंगा जब आप कह रहे हो तो। कैंसिल हो गई, चलो लेटिए। खड़े खड़े हो पहले अपना, ऐसे खड़े हो, एकदम खड़े, सीधे सीधे खड़े हो, पहले सीधे बॉडी खड़ी करो। हाँ सीधे सीधे खड़े हो, गिरे, ठीक है, गिरो, चलो पकड़ पकड़ो, खड़े हो, ठीक है। ये पंजा भी ऐसे दबा लेंगे, ये पंजे सीधे होंगे, ठीक है। ये बॉडी कैसी लगी है बता पहले। सर हल्का नहीं हुआ, फिर एक बार गिर मत जाना पीछे को। अभी इधर इधर देखो पहले, इधर घूमो, मेरी तरफ देखो पहले, ऊपर ऊपर सीधे हो, पहले सीधा खड़े हो, पहले सीधा खड़े हो, पहले बंदा कैंसिल हुआ ना, हुआ पहले ही बता है, लग तो या कैंसिल हो जाएगा, बंदा कैंसिल होगा। पेट दबा के देखना अपना, हल्का हुआ कुछ, पेट हल्का, सर हल्का ना हुआ, सर भी हल्का, दर्द है पूरे शरीर में अभी। जो तो जॉइंट दर्द रहेगा, जब बॉडी खुलेगी तो बॉडी जब वो पड़ी है तुम्हारी, फिक्स पड़ी है बॉडी, जाम पड़ी हुई है बॉडी, ये मान के चलो, जब ब्लड ही चल रहा बॉडी में, ठीक हो जाएगा, चल रहा कभी भी ठीक हो जाएगा, ठीक है।